ये देखिए, ये देखिए, ये है, ये देखिए, अब ये देखिए, ये देख सकते हैं आप। ये देख सकते हैं आप। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, देख सकते हैं आप। ये देख सकते हैं आप। देखिए कितनी प्यारी लग रही हैं, कितनी खूबसूरत लग रही हैं। ये देख सकते हैं आप। फ्लावर और ये देखिए, ये देखिए टाइगर शार्क दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए, ये टाइगर शार्क है। ये देखिए, ये देखिए टाइगर शार्क। ये देखिए, ये देखिए वाइट क्या खूबसूरत लग रही हैं। वाओ, अमेजिंग। ये देखिए, क्या खूबसूरत है, क्या नज़ारा है आप देख रहे हैं। और इस टाइम मैं आपको लखनऊ के चिड़ियाघर में ये फिश एक्वेरियम है। ये देखिए फिश एक्वेरियम में अलग अलग प्रकार की आपको मैं मछलियाँ दिखा रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आ रही होगी। ये देखिए, अब चलते हैं नीचे की ओर को। ये देखिए छोटी छोटी सी हैं, छोटी छोटी है। देखिए कितनी छोटी छोटी है ये देख रहे हैं आप। ये देखिए कितनी छोटी छोटी हैं। ये देखिए, ये देखिए कितनी छोटी छोटी हैं ये, देख सकते हैं आप। और ये जो है लखनऊ के चिड़ियाघर में स्थित है फिश एक्वेरियम। ये देखिए, ये देखिए, और इसका नाम ये है, देखिए, ये देखिए, ये देखिए। और इसके जो है ये नीचे है। देख सकते हैं आप। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए टाइगर वाव। और ये नीचे है,
ये देख सकते हैं आप, ये देखिए, ये देखिए लखनऊ में स्थित फिश एक्वेरियम जू के अंदर है ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये मैं आपको नाम भी दिखाते जा रहा हूँ, उसके साथ मछलियाँ भी दिखाते जा रहा हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए सबसे बड़ी, ये देखिए, ये सबसे बड़ी है, 10 फुट तक लंबी होती है ये, मांसाहारी होने के साथ ये देखिए। तो चलिए चलते हैं बाहर की ओर को। अब मैंने आपका एक्वेरियम दिखा दिया। ये देखिए पूरा मछली का आकार का बना हुआ है। इसके अंदर मैंने अभी आपको एक एक्वेरियम दिखाया है फिश का, और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये एक्वेरियम पसंद आया होगा।